ಗುರುಂ ತಸ್ಮೈ ಶ್ರೀ ಗುರವೇ ನಮಃ. ಗುರವೇ ಗೌರಚಂದ್ರಾಯ ರಾಧಿಕಾಯ ಸದಾಲಯ ಕೃಷ್ಣಾಯ ಕೃಷ್ಣಭಕ್ತಾಯ ತದ್ಭಕ್ತಾಯ ನಮೋ ನಮಃ. ಪಂಚಾಕೃತ ಕೃಪಾ ಸಿಂಧುವೈವ ಚ ಪತಿತಾನಾಂ ಪಾವನೇಭ್ಯೋ ವೈಷ್ಣವೇಭ್ಯೋ ನಮೋ ನಮಃ. ನಮಃ ಅವತರಣಾಯ ಕೃಷ್ಣ ಪ್ರೇಮ ಪ್ರದಾಯಕೇ ಕೃಷ್ಣಾಯ ಕೃಷ್ಣ ಚೈತನ್ಯ ನಾಮ್ನೇ ಗೌರತುಷೇ ನಮಃ. ಹೇ ಕೃಷ್ಣ ಕರ್ಣ ಸಿಂಧು ದೀನಬಂಧು ಜಗತ್ಪತಿ ಗೋಪೀಸಿಗಾಂತ ಶ್ರೀರಾಧಾಕಾಂತ ನಮಸ್ತೆ. ತಪ್ತ ಕಾಂಚನ ಗೌರಾಗಿ ರಾಧೇ ವೃಂದಾವನೇಶ್ವರಿ ವೃಷಭಾನುಸುತೆ ದೇವಿ ಪ್ರಣಮಾಮಿ ಹರಿ ಪ್ರಿಯ ಬೃಂದಾಯ ತುಳಸಿದ್ವೈ ಪ್ರಿಯಾಯ ಕೇಶವಸ್ಯ ಚ ಕೃಷ್ಣ ಭಕ್ತಿ ಪ್ರದ ದೇವಿ ಸತ್ಯವತೈ ನಮೋ ನಮಃ. ಶ್ರೀ ಕೃಷ್ಣ ಚೈತನ್ಯ ಪ್ರಭು ನಿತ್ಯಾನಂದ ಶ್ರೀ ಅದ್ವೈ ಜಗದಾಧರ ಶ್ರೀವಾಸಾದಿ ಗೌರಭಕ್ತವೃಂದ ಬಲ ಹರೇ ಕೃಷ್ಣ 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 ಹರಿ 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 ರಾಮ ಹರಿ ರಾಮ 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 ಹರಿ ಹರಿ ಬಲ ಹರಿ ಕೃಷ್ಣ ಹರಿ ಕೃಷ್ಣ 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 ಹರಿ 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 ರಾಮ ಹರಿ ರಾಮ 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 ಹರಿ ಹರಿ ಬಲ ಹರಿ ಕೃಷ್ಣ. ಸರ್ವಪ್ರಥಮೇ ನಿತ್ರಿಲಾ ವಿಷ್ಣು ವಿಷ್ಣು ಪಾದ ಶೋಧರ ಚಕ್ರಶ್ರೀ ಶ್ರೀ ಶ್ರೀಮಾಧವ ಕೃಷ್ಣರು ಸಿದ್ಧಾಂತ ಗೋಸ್ವಾಮಿ ಮಹಾರಾಜರಿ ಚರಣ ಕಮಲವೇ ಅನಂತ ಕೋಟಿ ಸಾಷ್ಟಾಂಗ ಪ್ರಣಾಮ ಕರ್ತಾರೆ. ತತ್ಪಶ್ಚಾತ್ ನಮಗೆ ಶಿಕ್ಷಾ ಗೋಪಾಲ ಭಗವಾನ್ ನಿತ್ರಿಲಾ ವಿಷ್ಣು ವಿಷ್ಣು ಪಾದ ಶೋಧರ ಚಕ್ರಶ್ರೀ ಶ್ರೀ ಶ್ರೀಮಧ್ವಾನಂದ ನಾರಾಯಣ ಗೋಸ್ವಾಮಿ ಮಹಾರಾಜರಿ ಚರಣ ಸ್ವರದಲ್ಲಿ ಶ್ರದ್ಧಾ ಪುಷ್ಪಾಂಜಲಿ ಅರ್ಪಣೆ ಕೊಡ್ತಾರೆ. ಉಪಸ್ಥಿತ ವೈಷ್ಣವ ವೈಷ್ಣವ ಸವಿ ಕವಿ ಜಗಾಜಿಗೆ ಪ್ರಣಾಮ ಕರ್ತಾ ಹರಿ ಕೃಷ್ಣ. ಗತ ಕಲ್ಯಾಣ ಶ್ರವಣ ಕರ್ತೈತೆ ಶ್ರೀಮಾನ್ ಚೈತನ್ಯ ಮಹಾಪ್ರಭು ಜಗನ್ನೇ ರೂಪ ಗೋಸ್ವಾಮಿ ಅವರ ಶ್ರೀ ಬಲ್ಲವ ದರ್ಶನ ಕಿಯೇ ಕೃಷ್ಣ ದರ್ಶನ ಕಿಯೇ ಮಹಾಪ್ರಭು ಜಿ ಸೆ ಮಿಲೆ ತಮ್ಮ ಮಹಾಪ್ರಭು ಕಹ ರೇ ಥೇ ಠಾಕುರ್ ಜಿ ಕಿ ಬಡಿ ಕೃಪಾ ಹೈ ಜೋ ಕಿ ಇಸಿ ವಿಷಯ ಕಹರೆ ಥೇ ತುಮ ಲೋಗೋ ನೆ ನಿಕಲ್ ಗಯೇ. ಮತಲಬ್ ಹೈ ಕಿ ಸಂಸಾರ ಸೆ ನಿಕಲ್ನಾ ಬಡಾ ಬಡಾ ಹಿ ಕಠಿನ್ ಹೈ, ಮಾಯಾ ಕೋ ಛೋಡ್ ಕರ್ಕೆ ಭಗವಾನ್ ಕಿ ಭಕ್ತಿ ಮೇ ಆನಾ ಬಡಿ ಭಾಗ್ಯ ಸೆ ಕೋಯಿ ಯ ಮಾಯಾ ಕೋ ಛೋಡ್ ಪಾತಾ ಹೈ. ನೈ ತೋ ಈ ಸಂಸಾರ ಮೇ ಸಬ್ಕೆ ಸಬ್ ಬಿನಾ ಕಾರಣ ಕೆ ಜಂಜೀರ್ ಸೆ ಸಬ್ಕೆ ಸಬ್ ಬಂಧೆ ಪಡೆಗೆ. ಇಸ್ಲಿಯೇ ಸಂಸಾರ ಕೋ ಛೋಡ್ನಾ ಬಡಾ ಕಠಿನ್ ಬಡಾ ಕಠಿನ್ ಹೈ, ಮಾಯಾ ಕೋ ಛೋಡ್ನಾ ಬಡಾ ಕಠಿನ್. ಮಾಯಾ ಮತಲಬ್ ಹೋತಾ ಹೈ ಜೊ ನೀ ಹೈಸ್ಕೋ ಅದೇ ಕರ್ನ ಜಗತ್ ಮೇ ಕೋಯಿ ಇಸ್ಕಾ ಪಿತಾ ನೀ ಭಾಯಿ ನೀ ಬಂಧು ನೀ ಪರಿವಾರ ನೀ ಲಕಿನ್ ಉಸ್ಕೋ ಭೀ ಅಪ್ನಾ ಹೇ ಕರ್ ಲೆನಾ ಯಹೀ ಮಾಯಾ ಹೈ. ಬೋಲೆ ಏಕ ಸಮಯ ಏಕ ಶಿಷ್ಯ ಗುರುಜಿ ಕೋ ಪಾಸ್ ಮೇ ಆತಾ ಥಾ. ಏಕ ದಿನ ಗುರುಜಿ ನೇ ಕಹಾ ದೇಖ ಬೇಟಾ ಈ ಸಂಸಾರ ಮೇ ಕೋಯಿ ಇಸ್ಕಾ ಹೈ ನೀ, ಝೂಟಾ ಸಂಸಾರ ಹೈ, ಈ ಝೂಟಾ ಸಂಸಾರ ಹೈ. ಬೋಲೆ ಗುರುಜಿ ಆಪ್ ಕೈಸೆ ಬತಾ ರೇ ಹೋ, ಆಪ್ ತೋ ಘರ್ ಗೃಹಸ್ಥ ಕಭಿ ಕಿಯಾ ಹೈ, ಆಪ್ಕೋ ಪತಾ ಹೈ ಮೇರಿ ಪತ್ನಿ ಮೇರೆ ಕಿತ್ನೆ ಪ್ರೇಮ ಕರ್ತಿ ಹೈ. ಜಬ್ ತಕ್ ಮೇ ಘರ್ ಮೇ ನೀ ಆತಾ ಹೂಂ ಪತ್ನಿ ಖಾನಾ ನೀ ಆತೀ ಔರ್ ಬಚ್ಚೆ ತೋ ಪಾಗಲ್ ಹೋ ಜಾತೆ ಹೈ, ಪಾಪಾ ಜಿ ಕಾ ಹೈ ಪಾಪಾ ಜಿ ಕಾ ಹೈ ಔರ್ ಹಮಾರೇ ಜೋ ಪಿತಾ ಮಾತಾ ಮೇರೆ ಕೋ ದೇಖೇ ಬಗರ್ ಉನ್ಕೋ ಚೈನ್ ನೀ ಪಡ್ತಿ ಹೈ. ಇಸ್ಲಿಯೇ ಆಪ್ ತೋ ಘರ್ ಗೃಹಸ್ಥ ಕಿಯಾ ಹೈ, ಆಪ್ಕೋ ಕ್ಯಾ ಪತಾ ಹೈ. ಇತ್ನೆ ಮೇ ಗುರುಜಿ ನೇ ಕಹಾ ದೇಖ ಬೇಟಾ ಮೇ ಆಜ ತುಮಕ ಪರೀಕ್ಷಾ ಕರ್ಕೆ ದಿಖಾ ದೇತಾ ಹೂಂ. ಬೋಲೆ ಕ್ಯಾ ದಿಖಾ ಹೋ ದೇಖ. ಬೋಲೆ ತೆರೆಕೋ ಮೇ ಏಕ ಮಂತ್ರ ದೇತಾ ಹೂಂ, ಯ ಮಂತ್ರ ಪಡ್ತೆ ಹೈ ತು ಬೇಹೋಶ್ ಹೋ ಜಾವೋ, ಲೇಕಿನ್ ಕೌನ್ ಕ್ಯಾ ಬೋಲ್ ರಹಾ ಹೈ ಇಸ್ಕೋ ತುಮ ಸುನ್ ಸಕ್ತೆ ಹೈ ಔರ್ ತುಮ ಘರ್ ಮೇ ಜಾ ಕರ್ಕೆ ಬೋಲ್ನಾ ಪತಾ ನೀ ಮೇರಿ ತಬಿಯತ್ ಕ್ಯಾ ಕ್ಯಾ ಹೋ ರಹಾ ಹೈ ಹಾಂ, ಮೇರಿ ತಬಿಯತ್ ಥೋಡಿ ಖರಾಬ್ ಹೈ ಔರ್ ತುಮ ಇತನಾ ಬೋಲ್ ದೇನಾ ಅಗರ್ ಜ್ಯಾದಾ ಕುಛ ಅಗರ್ ಮೇರೆ ಶರೀರ ಮೇ ಹೋ ಗಯಾ ಹೈ ಥೋಡಿ ಸಿ ಮೇರೆ ಗುರುಜಿ ಕೋ ಬುಲಾ ದೇನಾ. ಬೋಲೆ ಠೀಕ್ ಹೈ. ಅಭಿ ಶಿಷ್ಯ ಘರ್ ಮೇ ಆಯೇ ಆಕರ್ ಕೆ ಮೇನೆ ಬೋಲೆ ದೇಖೋ ಮೇರಿ ತಬಿಯತ್ ಸಹಿ ನಹೀ ಲಗ್ ರಹಾ ಹೈ, ಅಂದರ್ ಸೆ ಘಬರಾಟ ಹಾಟ್ ಹೋ ರಹಾ ಹೈ, ಮೇ ಜಾನೆ ಮೇರೆ ಕ್ಯಾ ಹೋ ಜಾಯೇಗಾ ಕ್ಯಾ ಹೋ ಜಾಯೇಗಾ. ಇಸ್ಕೋ ಸುನ್ ಕರ್ಕೆ
पूरा परिवार इकट्ठे हो गए। फिर क्या हो गया, क्या हो गया, बोले पता नहीं मेरा शरीर की नज़र क्या हो रहा है, अंदर से लगता है मेरे प्राण मेरी छूट जाए। बोले देखो अगर मेरी अगर प्राण छूट गया ना, थोड़ी सी गुरु जी को याद करना था इतना बोल करके। और बोले देखो तुम ऐसे गिरना दो पिलर के बीच में, जब तक ये पिलर को तोड़ नहीं दे तब तक सारे शरीर जैसे निकलेंगे। उसने आया और गुरु जी ने जो मंत्र बोला था ना, वो मंत्र बोल करके उसने धड़ाम कर दिया और ऐसे हाथ पैर फैला करके गिरे जो दो पिलर के बीच में, पिलर तोड़े बगैर शरीर निकलेगा नहीं। अभी तो पूरा परिवार रोने लग गए, हैं ये क्या हो गया, ये क्या हो गया। नाक में रू लगा करके देखे श्वास ही बंद है, सबके सब रोना शुरू कर दिया। जो पिता माता जी थे बोले हम पिता माता हम बूढ़े रहते हुए बेटा मर गया, ये काल ने हमें क्यों नहीं ले लिया। पत्नी कह रही है अगर ये रहते तो कमाई करके बच्चों को पाल लेते, हैं मैं क्यों नहीं मर गई। बच्चे कह रहे पिताजी कैसे मर गए, हम क्यों नहीं मर गए, पिताजी रहते तो ये संसार को पाल ही लेते। अब सबके सब रोने लगे। इतने में उनको याद आया, बोले उसने बताया था गुरु जी को थोड़ा याद करवा देना। अब सबके सब गुरु जी को पास में दौड़े, बोले गुरु जी ऐसे आपका चेला का ऐसे हो गया। बोले अभी अभी तो आश्रम से गया, बोले तो अभी अभी आया, बोला मेरी तबीयत सही नहीं और ऐसे गिर पड़े दोनों पिलर के बीच में गिर पड़े उनका तो प्राण छूट गया। गुरु जी ने कहा भैया एक ही चेला था और एक चेला चल बैठा। अब गुरु जी को तो सब बात होता है, तो गुरु जी दौड़ दौड़ कर जाए और नाड़ी पकड़े इसको खत्म हो गया, इधर शरीर छोड़ दिया है। गुरु जी भी दिखाने के लिए थोड़ा रोने लग गए। इतने में बोला कि क्या किया जाएगा, गुरु जी ने बोले देखो ये बच सकता है, ये बच सकता है मरेंगे भी, बोले हाँ लेकिन एक काम करना पड़ेगा। बोले गुरुदेव आप जो बोलोगे हम सो करने के लिए तैयार हैं, आप बताओ क्या करना पड़ेगा। बोले देखो इसको जिंदा लाने के लिए एक को प्राण देना पड़ेगा, एक व्यक्ति अगर इनको प्राण दे देना ये जिंदा हो जाएगा, लेकिन जो प्राण देगा वो मर जाएगा। इतना सुनते ही वो जो रो रहे थे ना परिवार, सभी का आंखों का आंसू सूख गए, क्यों प्राण देने का समय आ गया ना। सभी का आंखों का जो रो रहे थे सबका आंख सूख गई, क्योंकि प्राण देने पर प्राण जिंदा होगा। जगत में कोई नहीं मरना चाहते, जगत में कोई नहीं मरना चाहते हैं। इतने में पिता माता जी से पूछे आप तो वृद्ध हो गए कुछ दिन बाद में मरने वाले, एक काम करो आप अपना प्राण दे दो। तब पिता माता कहते हैं मरे हुए व्यक्ति कभी जिंदा होता है, और कुछ एक साल दो साल जिंदा रहेंगे, अभी थोड़ी सी इधर अच्छे अच्छे चीज़ खाने की इच्छा है, इसलिए तो मर गया छोड़ दो। लेकिन आप तो अभी अभी बोल रहे थे हम दोनों वृद्ध हो गए, हम क्यों नहीं मर गए, ये क्यों मर गया, आप तो अभी भी बता रहे थे। बोले बोलना तो बोलना चाहिए ना, इसलिए बोल रहे थे। अभी पत्नी से बोले तुम बता रही थी मैं क्यों नहीं मर गई, ये रहते तो संसार पाल लेते, आप ही से प्राण दे दो। बोले नहीं नहीं मैं प्राण नहीं दे सकती, मैं पिता माता की एक ही बेटी हूँ, मैं प्राण नहीं दे सकता, मर गया छोड़ो। बच्चों को बोले भैया तुम प्राण दे दे। लेकिन अभी कहाँ बच्चे हैं, अभी दुनिया देखना पढ़ाई लिखाई करना, इसलिए आप हम प्राण नहीं दे सकते हैं। बोले कोई प्राण नहीं दे सकते। बोले नहीं, कहते क्या मैं प्राण दे दूँ। बोले गुरुजी इससे बढ़िया क्या हो सकता है, आपका तो आगे पीछे कोई है नहीं, गुरुजी आप ही मर जाओ, आप मर जाओ और उनको प्राण दे दो। बोले ठीक है मैं ही मर जाता हूँ। इतने में गुरुजी ने क्या की, और गुरुदेव ने कहा देख इसको शरीर को बाहर निकालना पड़ेगा, लेकिन ये दोनों पिलर को बीच में फंसा पड़ा हुआ, लेकिन जब तक ये पिलर नहीं तोड़ोगे ना तब तक शरीर ही नहीं निकलेगा। उसकी जो पत्नी थी बोले क्या पिलर क्यों तोड़ोगे, इसको बनाना पड़ेगा ना फिर, पर इसको शरीर को काट करके निकाल दो ना। उसकी जो पत्नी था ना इतना बड़ा
तलवार धार वाली तलवार ले जाए, बोले इसका हाथ पैर में काट दे। और वो तो मरा नहीं था, सब सुन रहा है, वो मरा नहीं, वो सब कुछ बात को सुन रहा था। वो तो घबरा उठा, पत्नी कहने उसका हाथ पैर काट दे निकाल दो, अभी तो मैं मरा ही नहीं। हाँ, वो तो कांप उठा। इतने में गुरु जी ने क्या किया, उसको छाती के ऊपर हाथ रखा, तो मरा नहीं था, वो बेहस हो गया था। और गुरु जी जब उसको मंत्र पढ़ा, फिर उसने में दो बार उसने जिंदा हो गया। जब जिंदा हो गया, इतने में पत्नी ने बोले भैया पति जिंदा हो गए, बच्चे बोले पिता जिंदा हो गए, पिता माता बोले मेरे बच्चे जिंदा हो गए। इतने में गुरु जी जब चल पड़े, ये शिष्य भी उसको पीछे पीछे चल पड़े, बोले कहाँ जा रहे हो तुम, कहाँ जा रहे हो? उसने कहा भैया मैं तो बहुत बड़ा एक भ्रम में पड़ा हुआ था, हमारे परिवार में बड़े प्रेम करते हैं, लेकिन मैं मरा नहीं था, मैं सारी बात को सुन रहा था। कौन किया मेरे को, क्या बोल रहे, मैं सारी बात को सुन रहा था। मैंने देखा भैया जगत में कोई किसको प्रेम नहीं कर रहे हैं, हम तो एक बहुत बड़े भ्रम में पड़े हुए, ये हमें प्रेम कर रहा है, वो हमें प्रेम कर रहे हैं, ये हमें प्रेम कर रहे। भैया जगत में तो प्रेम नाम कोई चीज़ है ही नहीं। तब गुरु जी गए और चला गए उसको पीछे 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 चले गए चले गए। इसलिए यहाँ पर श्री चैतन्य महाप्रभु कह रहे हैं, जब श्री रूप गोस्वामी सब कुछ छोड़ करके आए, बोले ठाकुर जी की बड़ी कृपा तुम्हारे ऊपर में है, ये विषय माया मोह को छोड़ना बड़ा ही कठिन है, ठाकुर जी की बड़ी कृपा तुम लोगों के ऊपर में, जो कि ये संसार को छोड़ करके तुम भगवान के भजन करने के लिए, प्रभु की भक्ति करने के लिए तुम आए हो, बड़ी भाग्यवान हो। इसलिए श्री चैतन्य महाप्रभु ने बताए है, न मैं अभक्त चतुर्वेदी मत भक्त स्वप्रचलिया, मेरे जो भक्त भक्ति करते हैं ना, वो सबसे ज़्यादा वो मेरे प्रिय है। भले ही चार वेद को पढ़ लो, लेकिन भगवान की भक्ति नहीं कर रहे हो, वो पढ़ना धरना सब कुछ बेकार है। भले ही हम कुछ नहीं जानते हैं, कुछ भी नहीं जानते हैं, लेकिन भगवान की भक्ति कर रहे हैं। हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम राम हरे हरे। अगर हम ठाकुर के नाम ले रहे हैं, ये समझो हमने सारे वेद पुराण उपनिषद सब कुछ हमारा पढ़ना होगा, सब कुछ पढ़ना हो गया, लेकिन सारे शास्त्रों को पढ़ लिया, लेकिन ठाकुर जी के नाम में रुचि नहीं, भगवान की भक्ति में रुचि नहीं, तो वो पढ़ना धरना तुम्हारे सब कुछ बेकार है। इसलिए मूल है, ठाकुर जी कहते हैं महाप्रभु, मूल है भक्ति। कहते केवल भक्ति बस चैतन्य गोस्वामी भगवान केवल भक्ति के द्वारा ही वशीभूत होते हैं, और किसी चीज को द्वारा महाप्रभु वशीभूत नहीं होते हैं। इसलिए बोले तबे महाप्रभु तारे निकट बसाइल, सनातन वार्ता कह तारे कुछल, रूप कहने ते बंदी राज धरे, तुम यदि उधार तबे हई वे उधारे। इतने महाप्रभु श्री रूप गोस्वामी को पास बैठा है, तब उन्होंने पूछे ये बताओ सनातन गोस्वामी का क्या स्थिति है, तुम तो निकल करके आ गए विशेष, अभी तुम्हारे बड़े भैया सनातन क्या कर रहे हैं? बोले सनातन तभी बंदी नहीं, क्योंकि मैं चलाया सनातन गोस्वामी का आना चाहते थे, राजा ने देखा एक हाथ कट गया और एक हाथ अगर कट गया तो बस गया, मेरे राज्य तो चौपट हो जाएगा, क्योंकि मैं तो देखता नहीं, ये दोनों भैया राज्य को संभालते हैं। और जो सनातन गोस्वामी को जो राजा था ना, इनको अपना छोटा भाई मानता था, ये मेरे छोटे भैया है, मतलब इतनी उनकी प्रति उनको विश्वास था राजा की, ये मेरे छोटे भाई मानते थे और मैं बड़ा भाई हूँ, क्योंकि राज कार्य को सनातन गोस्वामी राज कार्य को पूरा का पूरा वही संभाला करते थे। इसलिए जब उनको पता चला यदि राज्य छोड़ करके जाने वाले, फिर तो इसलिए उन्होंने क्या किया, उनको बंदी कर दिया। इसलिए पहले हम सुन रहे थे सनातन गोस्वामी सोच रहे थे अगर इसी तरह से ये राजा मेरे ऊपर बिगड़ जाएंगे, हमारे कल्याण हो जाएगा, हमारे कल्याण हो जाएगा, लेकिन ये जो मुझको प्रेम करता है ये प्रेम नहीं, ये बंधन का कारण है। यहाँ पर शिक्षा देते हैं ये संसार में अगर हम सबके सब प्रेम करते हैं ना, सब तो ये अच्छी चीज़ नहीं है,
अगर प्रेम नहीं करते अच्छी चीज, क्यों इनके प्रति जो आसक्ति, तो आसक्ति हमारी नष्ट हो जाएगी। आसक्ति नष्ट हो जाएगी तो फिर क्या करेंगे, फिर ठाकुर जी के प्रति प्रेम करेंगे, भगवान के प्रति प्रेम करेंगे। इसलिए वो सोच रहे थे कि राजा किस तरह से बिगड़ जाए हमारे पर, बिगड़ जाए तो क्या होगा, फिर तो भगवान की भक्ति नहीं कर सकता, किसी तरह से बिगड़ जाए है। इसलिए राजा उनको बंदीशाल में डाल दिया और कह रहे हैं प्रभु बंदी से निकलेगा कैसे, बोले बंदीशाला से कोई निकल सकता है जिसको ऊपर में तुम्हारी कृपा हो, नहीं तो ये बंदी से निकलना बड़ा कठिन है। महाप्रभु ने कहा देखो सनातन हया चिमुच अकिरात आमा सह हरि मिल, महाप्रभु तो सब सब जानते हैं, महाप्रभु बोले से सनातन गोस्वामी का उद्धार हो गया, उनकी उद्धार हो गया। क्यों, सारे माया को रचने वाले तो ठाकुर है, सारे माया पत्र रचने वाले ठाकुर जी। इसलिए कृष्ण क्या कहते हैं, माम एवं जे प्रपद्यन्ते माया एकाम तरन्ते, जो मेरे चरण में शरणागत हो जाए कदि दैवी जैसा गुणमयी मम माया, कदि जो दैवी माया किसकी माया, अगर मेरी माया है, अगर मेरे चरण में अगर कोई आ जाए मेरे शरणागत हो जाए, माया अपने आप उसे छोड़ देती है। इसलिए सनातन गोस्वामी मेरे शरण में आए हैं, इसलिए वो जेल से मोचन हो गए, मुक्त हो गए। इसलिए तुम चिंता मत करो, बोले मध्यान्ह करते विप्र प्रभु रे कहिला, रूप गोस्वामी से दिवस तथा ही रहिला, भट्टाचार्य दुई भाई रे निमंत्रण कैल, प्रभु रे शेष प्रसाद पात्र दुई पाई। महाप्रभु सत्य घर में खाना नहीं खाते थे, महाप्रभु सत्य घर में खाना नहीं खाते थे, वो देखते थे वर्ण और आश्रम को पालन करने वाले कोई ब्राह्मण, क्योंकि पहले लोग जो ब्राह्मण होते थे ना, अभी का जैसे ब्राह्मण नहीं, शराब पिए बीड़े फूके मांस खा रहे, लेकिन पहले जो ब्राह्मण होते थे बड़ी निष्ठा युक्त होते थे। कहते उनको भूसुर बताया गया, भूसुर मतलब ये पृथ्वी का देवता ही ब्राह्मण है, पूरा निष्ठा नियम करके पालन करते थे। अगर तक कोई ब्राह्मण अगर वैष्णव हो फिर उसमें चार चांद लग जाते हैं, ब्राह्मण अगर कोई वैष्णव होता है उसमें चार चांद लग जाते हैं। कदि इसलिए भट्टाचार्य मतलब उसे बल्लभाचार्य, नाम सुने बल्लभाचार्य की, ये यहाँ पर कह रहे थे बल्लभाचार्य पहले गौड़ीय संप्रदाय के था, हमारे महाप्रभु का जो गौड़ीय संप्रदाय है ना इतने प्रभावशाली था, इतने प्रभावशाली क्योंकि महाप्रभु जब आए कहते ना श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु जीवे सहावतारी। इसलिए श्री चैतन्य महाप्रभु पूरा निकुंज मंदिर को भी उतार दिया, बोलो वृंदावन से जितने मंजरी सखी सबके सबको महाप्रभु लेकर इस जगत में आए। इसलिए महाप्रभु का जितने भक्त लोग थे, राय रामानंद स्वरूप रामद रूप गोस्वामी जीव गोस्वामी, ये बड़े बड़े विद्वान थे। ये बल्लभाचार्य भी बहुत बड़ा विद्वान था, इतने बड़े ये बल्लभाचार्य विद्वान थे। कहते इन्होंने मायावाद को उन्होंने खंडन किया है, मायावाद को उन्होंने खंडन किया, जब उन्होंने मायावाद को खंडन करके उन्होंने वैष्णव धर्म को उन्होंने स्थापन किया। कहते 108 सोने के कलश में इनको अभिषेक किया, 108 सोने के कलश में इनको अभिषेक किया, मतलब इतने प्रभाव इनके अंदर में थी और उन्होंने वैष्णव धर्म को उन्होंने ऐसे उन्होंने स्थापन किया, बड़ी प्रभावान था ये। इसलिए इनको अभिषेक करके इनको बहुत बड़े पद में दी गई। लेकिन इन्होंने श्री महाप्रभु को धारा में आए, महाप्रभु को धारा में जब आए वो सोच रहे थे मैं बहुत बड़ा विद्वान हूँ, अगर मैं बड़ा विद्वान हूँ अगर महाप्रभु की धारा में आएंगे मेरी भी पूजा होगी, मैं बहुत बड़ा विद्वान मेरी भी पूजा होगी मेरी भी प्रतिष्ठा होगी। लेकिन महाप्रभु के साथ एक से एक विद्वान, बल्लभाचार्य तो ये जगत का विद्वान है लेकिन जो अपराकृत विद्या है अपराकृत जीव गोस्वामी तो इतने बड़ा विद्वान है। जीव गोस्वामी अब कथा सुने होंगे कैसे श्री रूप गोस्वामी लिख रहे थे भक्ति रसामृत सिंधु, इतने में बल्लभाचार्य आए, जीव गोस्वामी उनको सेवा करते पंखा चला रहे थे, बल्लभाचार्य आए बोले रूप
तुम क्या लिख रहे हो? बोले भक्ति रसामृत सिंधु। तो उन्होंने देखा मंगलाचरण श्लोक में लिख रहे हैं भुक्ति मुक्ति स्प्रिया पिशाची जागत हृदय वर्तते, मतलब जब तक किसी साधक के हृदय में भुक्ति और मुक्ति, भुक्ति मतलब होता है भोग की वासना, मुक्ति मतलब होता है मुक्ति की वासना, जब तक किसके हृदय में रहेगा उसके हृदय में भक्ति कभी प्रकट नहीं हो सकता। इसलिए भुक्ति मुक्ति जो स्प्रिया ये पिशाच ही है, हैं? ये पिशाच की बराबर है। भले मंगलाचरण श्लोक में थोड़ी ये श्लोक को लिखते हैं, कोई बढ़िया श्लोक लिखनी चाहिए। मुक्ति को पाने के लिए ज्ञानी कितने परिश्रम करते हैं, कितने कठिन परिश्रम करते हैं, और तुमने मुक्ति को बता दिया तुमने ये पिशाची, ये ग्रंथ मेरे को देना मैं करेक्शन कर दूंगा। हरे कृष्ण सुना ठीक से बैठो, अभी तुमको पूछूंगा कथा के बाद में तुमने किया क्या सुना, ठीक है अभी तुमको बोलना पड़ेगा। इसलिए उन्होंने जब ये बात को बोल करके बल्लभाचार्य जी चले गए यमुना में, इतने में श्री जीव गोस्वामी ने रूप गोस्वामी के पास में बहाना बनाया, बोले गुरु जी अभी अभी थोड़ा आ रहा हूँ, मैं अभी अभी आ रहा हूँ। उन्होंने गए और बल्लभाचार्य जी गए यमुना में, तब जीव गोस्वामी ने पूछा आपने क्या दोष देखा रूप गोस्वामी की ग्रंथ में और आपने बताया जे इसको करेक्शन कर देंगे। बोले उन्होंने मुक्ति और भुक्ति को उनने पिशाची राक्षस के साथ बराबर बोल दी, ये ठीक नहीं है। बोले श्लोक को आपने ध्यान से शायद सुना ही नहीं अपने साथ, क्योंकि अगर शिष्य रहते, अगर हमारे गुरु जी को ऊपर भी कोई अंगुल उठा है शिष्य वही है उसको जो सही सही जवाब दे। अगर हमारे सामने गुरु जी को कोई कुछ बोल दिया हम ऐसे चले हैं जो उसको सुन करके चुपचाप हो गए, कहते वो शिष्य होने का लायक है ही नहीं, क्योंकि गुरु जी की अपमान को कभी शिष्य सहन नहीं कर सकते, ये नियम नहीं है, हैं? इसलिए उनको मुंह तोड़ उनको जवाब देनी चाहिए। कभी भी हमारे गुरु जी का नाम पर कोई कुछ बोल दे, हैं? कभी कोई बोल दे हम वो चीज़ को नहीं सुननी हमें चाहिए, क्या करनी चाहिए? शास्त्र में तो बताया इनका जीवा काट दो, शास्त्र में तो इसका जीवा काट दो। बोले जीवा काट देगी का, बोले जीवा काटना मतलब क्या है? उसको ऐसे शास्त्र युक्ति को साथ में ऐसे प्रतिपादन कर जैसे गुरु जी का नाम ऊंचा हो जाए, गुरु जी का नाम नीचा नहीं होनी चाहिए, हैं? इसलिए जीव गोस्वामी का मैं रहते हुए और मेरे गुरु जी को कलम कोमल में कोई दोष दिखा सकता है? इसलिए उन्होंने बोले अपने साथ श्लोक को ठीक ठीक से अपने श्लोक को नहीं सुना है, उन्हें भुक्ति मुक्ति को उन्हें पिशाच नहीं उसकी जो इच्छा को भुक्ति मुक्ति की इच्छा को उन्हें पिशाच शब्द बताया। तो उन्होंने एक उदाहरण दिया, जैसे एक व्यक्ति खूब भक्ति करता है हरे कृष्ण नाम जप करता है ठाकुर को सेवा सब कुछ करता है लेकिन उसके हृदय में भुक्ति और मुक्ति की स्प्रिया है। उदाहरण दिया किसी व्यक्ति को ऊपर जो भूत का सवार होता है, कभी देखा भूत सवार? अब देखना वो भूत जब किसको ऊपर में सवार होता है वो आठ आठ दस दस व्यक्ति का खाना अकेला खा लेगा, वो अकेला खा लेगा एक एक व्यक्ति, हैं? एक एक व्यक्ति अकेला सब कुछ खा जाएगा, लेकिन उसका जो शरीर है ना शरीर ही बड़े दुबला पतला रहता है उसका शरीर। बोले क्यों? वो दस दस पंद्रह व्यक्ति का भोजन कर रहा है फिर उसका दुबला पतला शरीर क्यों रहता है? बोले कारण है देखने के लिए तो लगता है जैसे वो खा रहा है लेकिन उसको कुछ चीज़ नहीं मिलती है। कहते किसको चीज़ मिलती है? कर्म करो, कहते चीज़ मिलती है किसको? बोले इसकी हृदय में जो भोग और मोक्ष की जो कामना है, भोग और मोक्ष की जो पिशाची हृदय में बैठा हुआ है वही वो खा रहा है, वो देखने के लिए लगता है खा रहा है लेकिन उसको कुछ नहीं मिलता है। फिर उसी तरह जो ज्ञानी लोग जो ब्रह्मवादी लोग देखने के लिए आप देखना खूब गीता पढ़ते हैं खूब भागवत पढ़ते हैं सारे भक्ति की अर्थ जागरण करते हैं लेकिन भावना क्या है? एक दिन वो ब्रह्म ज्योति में हम लीन हो जाए, एक दिन वो ब्रह्म ज्योति में मैं लीन हो जाऊँगा। इसलिए देखने के लिए तो सब करते हैं
लेकिन उनको कुछ फल नहीं मिलता है, उनको कोई फल नहीं मिलता है, हैं, क्योंकि उनके हृदय में मुक्ति की वासना। इसलिए जब श्री जीव गोस्वामी ये बात को बताए ना, हैं, और उन्होंने उदाहरण दिया जो मुक्ति है, हैं, जो मुक्ति है भक्ति जगत में, मुक्ति सबसे गहरी चीज है। इसलिए भागवत ने बताया धर्म प्रोजित कैतवत्र, मतलब भागवत से जो प्रोजित मतलब पूर्ण रूप में जिसको मुक्ति को निकाल दी गई है। इसलिए कहते तत्व पतंति अध अनादृत जुष्मत अंध्रय, जो भगवान के चरण को अनादर करके हमें मोक्ष मिल जाए, हमें मुक्ति मिल जाए, अगर साधना भजन करते करते बड़ी उच्च पद को अगर प्राप्त करते हैं लेकिन वहाँ से उनको गिरना पड़ता है, वहीं से वो गिरते हैं, हैं। इसलिए जब उन्होंने विभिन्न शास्त्रों से युक्ति तर्कों के द्वारा उन्होंने उनकी मतवाद को खंडन कर दिए, जब खंडन कर दिए ना, बोले भैया तुम देखो देखने में तो बड़े छोटे लगते हो लेकिन तो बड़े खोटे हैं, हैं, देखने में तो छोटे, इतने ज्ञान है। बोले हम श्री रूप गोस्वामी की हम शिष्य हैं, हम रूप गोस्वामी के शिष्य हैं। उनको खंडन करके चले आए, थोड़ी देर बाद में फिर वल्लभाचार्य आते हैं, रूप गोस्वामी को प्रश्न करते हैं तुम्हारे पास ही वो जो छोटा सा बच्चा बैठा था कौन है? बोले मेरे भैया की बेटा है और मेरे शिष्य है। बोले बड़ा विद्वान है ये, तो बड़ा विद्वान है। इतने में महापुरुष समझ गया इसने जरूर कुछ गड़बड़ किया है, इसने कुछ जरूर गड़बड़ किया है। उसके बाद में रूप गोस्वामी थोड़ी सी नाराज होकर के उनको बोले अभी तक तुमको मन में इतने अभिमान है, वैष्णव लोगों को आदर देने चाहिए, वैष्णव को आदर देने चाहिए, अनादर नहीं करनी चाहिए। महाप्रभु से क्या कहते हैं ना, त्रिनादर भी सुननी चाहिए ना, तारो रब भी सही सुनना, अमानी ना मान देना, चैतन्य सदारी, हर समय दूसरों को इज्जत देनी चाहिए, कभी इज्जत के भूखे नहीं रहनी चाहिए। इसलिए जीव गोस्वामी को कुछ दिन के लिए उन्होंने त्याग दिया था, है त्याग दिया था, लेकिन त्याग नहीं दिए, हृदय से त्याग नहीं दिए, दुनिया को शिक्षा देने के लिए उन्होंने कुछ लीला की थी, लेकिन शिष्यता वही कर्तव्य है, कभी भी गुरु जी की अपमान को कभी नहीं सहन करनी चाहिए। उन्होंने जो काम किया था उपयुक्त काम किया, लेकिन उन्होंने तो उनको त्याग दी। लेकिन संजीव गोस्वामी कभी जो सठ संदर्भ है ना, सठ संदर्भ को उन्होंने भय गांव था वहीं पर गए और वहीं पर बैठ कर गए, ये सठ संदर्भ को उन्होंने वहीं पर ले गए। गुरु जी तो बोले जाओ जाओ नहीं, गुरु जी दुनिया में शिक्षा दिए और जीव गोस्वामी जाकर के उन्होंने सठ संदर्भ को वहीं पर बैठ बैठ कर सारे ग्रंथों को उन्होंने लेखन किया है। इसलिए कहते श्री वल्लभाचार्य बहुत विद्वान है, बहुत बड़े विद्वान है, लेकिन इनकी एक टीका है जिनका नाम सुबोधनी, अद्भुत टीका उन्होंने लिखा भागवत ऊपर में, अद्भुत उन्होंने सिद्धांत दे दिया है, लेकिन नाम रखा सुबोधनी, लेकिन सुबोधनी का नाम है लेकिन वो बड़ा दुर्बोधनी है, मतलब है वो टीका बड़ा कठिन है। और वैष्णव जो फिलोसफी है ना, वैष्णव फिलोसफी को उन्होंने बहुत अच्छे तरह से उन्होंने वैष्णव फिलोसफी को उन्होंने स्थापन किया। कहते इनका जो पिताजी जब इनकी इनकी जब इनके जो पिताजी थे जब उनकी पत्नी गर्भवती अवस्था थी, गर्भवती उसी समय इनके पिताजी संसार छोड़कर चले गए थे, साधु बन गए थे, लेकिन जब उसकी बल्लभाचार्य जन्म हुए, बल्लभाचार्य जन्म हुए फिर इनके पिताजी घर में आए, फिर इनके पिताजी और श्री बल्लभाचार्य जी शादी किए हुए थे, ये शादी किए थे हैं, लेकिन वो बोलते थे मैं सन्यासी ग्रहण करूँगा, पत्नी बल नहीं, अब सन्यासी ग्रहण नहीं कर सकता हूँ, संसार किए हो, संसार धर्म का पालन करो, घर में बैठ करके भजन साधन करो, घर में रह बैठ करके भजन साधन करो। लेकिन उनको पता है जब तक जीव सन्यासी ग्रहण नहीं करता है, सन्यास मतलब क्या है, सम्यक रूप में संसार को नाश करते हुए त्रिदंडित मतलब काय मन और वाक्य को दंडित करके भगवत सेवा में लगा है। जब तक जीव संन्यास ग्रहण नहीं करता है, ये माया को छोड़ करके
ये तीन चीज को दंडित करके भक्ति नहीं करता है वो संपूर्ण कृष्ण प्रेम को प्राप्त नहीं कर सकता, वह कृष्ण प्रेम में संपूर्ण डूब नहीं सकता है। इसलिए उन्होंने देखा ये पत्नी तो छोड़ेगी नहीं, मेरे को काम करना पड़ेगा। उन्होंने क्या किया, वो अपना घर में आग लगा दिया। आग लगा करके उन्होंने घर में सोते रहे, इतने में उसको पत्नी ने आग लगा, घर में आग लगी हुई है और ये घर में सोए पड़े हुए। बोले क्या कर रहे हो, घर से निकलो, घर से निकलो, जल रहा है घर, घर से निकलो, घर से जल्दी निकलो। बस उन्होंने घर से निकल करके चलने लगे। बोले कहाँ जा रहे हो, बोले तुमने आदेश दे दिया ना घर से निकलो, तुमने आदेश दिया ना घर से निकलो, इसलिए अभी घर से निकल रहा। बस चले गए सन्यास जी बनकर के चले गए। हमारे वैष्णव लोगों ने ऐसे ही किया। कहते शंकराचार्य जब ये संन्यास लेना चाहते थे, पिता माता की एक ही बेटा है, मैया के पिताजी नहीं थे, माता जी थी, एक ही बेटा है। जब एक ही बेटा है पर मैया मैं संन्यास लेना चाहता हूँ, मैं संन्यास नहीं। बोले संन्यास कैसे ले जाओ, मेरा एक अकेला तो बेटा है तो संन्यास नहीं ले सकते हो। शंकराचार्य ने एक उन्होंने लीला की, उन्होंने पानी में नदी में नहा रहे थे, इतने में उन्होंने बहाना क्या बनाए, बोले मैया मेरे को मगरमच्छ पकड़ लिया, मैया मेरे को मगरमच्छ पकड़ लिया, मैया मेरे को तो धीरे धीरे पकड़ कर खींचते हुए ले जा रहा है, अभी तो मैं मर जाऊँगा, मैया अभी तो कम से कम बोल दो मैं संन्यास ले ला, क्योंकि मर रहा हूँ ना, मर रहा हूँ, इसलिए अभी तो बोल दे मैया ते तू अभी संन्यास ले, क्योंकि शास्त्र में बताया जब कोई संन्यास लेता है ना उसको मुक्ति मिल जाती है, इसको जन्म मृत्यु के चक्कर से उसको मुक्ति मिल जाती है। बोले भैया मगरमच्छ तो पकड़ कर के अंदर में धीरे धीरे खींचते हुए ले जा रहा है, अभी तो बोल दे भैया ठीक है मेरे बेटे को अपना सन्यासी बना दिया। इतने में भैया ने बोल दिया ठीक है, हैं ठीक है, जब ये मगरमच्छ खा रहा है ठीक है मैं तेरे को बोल दिया सन तो सन्यासी बन गया। बोले भैया बोलते बोले भैया मगरमच्छ छोड़ दिया, मेरे मगरमच्छ मेरे छोड़ दिया, अभी तो सन्यासी लेकर ले जा रहा है। इसलिए कहते भक्त लोगों ने ना, भक्त लोगों ने भजन करने के लिए इन्होंने ऐसे ऐसे बहाना बना करके इन लोगों ने ऐसे ऐसे भजन किया, भगवान की भक्ति किया है। बोला हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम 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 राम, हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। इसलिए ये हमारी संप्रदाय में वैष्णव लोगों ने सिखा दिया। लेकिन कोई कोई व्यक्ति अगर मंदिर में आकर घर में जाना चाहते हैं, वो लोग घर छोड़ करके कोशिश करते हैं कैसे संपूर्णता मन से भक्ति करें, लेकिन कोई कोई अगर मंदिर में आकर के फिर माया में छलांग लगाने कोशिश करते हैं। कहते ना जो खाया वो भी पछताया, जो नहीं खाया वो भी पछताया, संसार में जो डूबे हुए वो भी फंसता रहे भैया हमने किया किया माया बनने में फंस रहे, और जो नहीं फंसे हैं वो कहते भैया एक बार फंस कर तो देखते सही क्या इसी में लड्डू एक बार खा कर देखे। हाँ ये माया बड़ी विचित्र होता है, बड़ी विचित्र ये माया है। इसलिए यहाँ पर कह रहे हैं प्रभुपाद कहते बल्लभाचार्य पहले ये हमारी गौड़ीय वैष्णव में प्रवेश किए थे, लेकिन वो सोच रहे थे मेरे को बड़ी इज्जत मिलेगी क्योंकि बड़े विद्वान थे, मेरे को बड़ी इज्जत मिलेगी। लेकिन महाप्रभु के पास में तो बड़े से बड़े विद्वान बड़े हुए, एक से एक धुरंधर है, क्योंकि सब रूप गोस्वामी, सनातन गोस्वामी, श्री गोपाल भट्ट गोस्वामी, जीव गोस्वामी, हाँ जितने महास्वरूप दामोदर राय रामानंद, एक से एक बड़े बड़े विद्वान हैं। जब श्री वल्लभाचार्य ने देखा बोले भैया मैं तो इतना बड़ा विद्वान लेकिन इनको कोई इनकी ज्ञान का कोई था नहीं पा रहा हूँ, और यहाँ पर तो मेरे को कोई इतना इज्जत नहीं दे रहे। फिर उन्होंने क्या किए, फिर हमारे गौड़ीय संप्रदाय को छोड़ करके उन्होंने श्री विष्णु स्वामी संप्रदाय में फिर चले गए, जा करके उसी में दीक्षा शिक्षा को प्राप्त करके फिर उसी संप्रदाय को उन्होंने बहुत बढ़ाया आगे हैं। इसलिए बम्बे और गोकुल कहते गोकुल और बम्बे में इनकी, बम्बे में उनके एक मंदिर, एक बहुत सारे मंदिर, एक मंदिर में हमने कथा की थी उनके एक मंदिर में, बल्लभाचार्य विष्णु स्वामी जो बात से जो उपासना करते हैं
एक मंदिर में मैंने वहाँ पर कथा की थी, उनको बड़ा प्रभाव था मंदिर में, हाँ मंदिर में बड़ा प्रभाव, और गोकुल में बड़ा प्रभाव है, और मथुरा में जितने चौबे ब्राह्मण लोग हैं सबके सब इसी परंपरा में, और उन्होंने गुजरात में वल्लभाचार्य गुजरात में विशेष करके उन्होंने प्रचार किया। अभी भी वहाँ पर सबके घर में लड्डू गोपाल है, गले में तुलसी की कंठी पहनते हैं, आप देखना वो जो तुलसी की कंठी पहनते हैं ना उसमें धागा में जो पड़ा हुआ है, धागा का मतलब सूता, क्या बोलते हैं उसको, सूता होना चाहिए, क्या बोलते हैं, प्लास्टिक में नहीं होनी चाहिए, हाँ कटर, कटर होनी चाहिए, हाँ उसी में पया हुआ माला को पहनेंगे, प्लास्टिक में पया हुआ माला को नहीं पहनेंगे। और जो गोपाल जी को उनका जो पूजा है बात्सल्य रस में, गोपाल जी को हैं बात्सल्य रस में गोपाल जी को ये लोग भक्ति करते हैं, पूजा सेवा करने वाले, इसलिए कहते श्री महाप्रभु हैं महाप्रभु उनके घर में, महाप्रभु उनके घर में गए, उनको घर में गए, जब महाप्रभु को नाव में बैठा करके महाप्रभु ले जा रहे थे, बोले भट्टाचार्य दुई भाई रे निमंत्रण कैला प्रभुर शेष प्रसाद पात्र दुई भाई भाई, महाप्रभु को निमंत्रण लेकर गए, क्योंकि उन्होंने देखा एक सन्यासी है और अद्भुत सन्यासी महाप्रभु, फिर उनको उनको घर में निमंत्रण दिया, महाप्रभु जो प्रसाद पाए, महाप्रभु का जो आधार होता है उन्होंने श्री रूप गोस्वामी को और बल्लभ जी को उन्होंने प्रसाद दिया, बोले त्रिवेणी ऊपर प्रभु बासागर स्थान दुई भाई बासा कैल प्रभु सन्नि ध्यान, महाप्रभु कहाँ रहते थे, बोले त्रिवेणी जहाँ पर गंगा जमुना सरस्वती हाँ प्रयाग में, वहीं पर महाप्रभु निवास करते थे, और उस रूप और बल्लभ जी महाप्रभु के पास में ही रहे, क्यों, एक तो महाप्रभु का दर्शन मिलेगा, और जहाँ पर गंगा जमुना सरस्वती तीनों नदी जहाँ पर है हैं, और वहाँ पर वास तो बड़ा कल्पवास है, एक बार मैंने वहाँ भागवत बता दिया था कुछ साल पहले, वो माघ महीना में वहाँ पर जितना लोग कल्पवास करते हैं, एक महीना तक वहीं पर रहते हैं, वहाँ पर कुटिया बना कर रहते हैं, और रोज सवेरे हैं रोज सवेरे जाकर के त्रिवेणी और बहुत ठंडा पानी जाकर के उसमें स्नान करेंगे, स्थान स्थान पर श्रीमद् भागवत कथा होती है, वहाँ पर कथा सुनेंगे, हाँ लोग जाकर के हम त्रिवेणी में वास करें, स्नान करें, और वहाँ पर जो बेणी माधव को दर्शन करेंगे, बेणी मतलब होता है गंगा जमुना सरस्वती त्रिवेणी, उनका मूर्ति और माधव मतलब भगवान कृष्ण, यहीं पर ही महाप्रभु रूप गोस्वामी के इसके पास में रूप गोस्वामी को महाप्रभु ने शिक्षा प्रदान की, देखा है त्रिवेणी माधव बड़ी माधव दर्शन दिया है, एक बार हमें बस लग गया था, बस लग गया था तो उस स्थान पर हमने पूरा दर्शन करके हमने आया था, हाँ दर्शन करके आया था, तो वहीं पर उनको साथ में रहे जे काली बल्लभ भट्ट रहे आरा ही लगरा में महाप्रभु आयला सोनी आयला तार स्थानी, जब श्री बल्लभ बल्लभाचार्य वो आड़ा ग्राम स्थान है, जब सुने श्री चैतन्य महाप्रभु आए सुनकर के वो भी आए, तो उन्होंने महाप्रभु को उन्हें दंडवत दिया, अब महाप्रभु उनको अपना आलिंगन दिए, फिर दोनों कृष्ण कथा में हैं वो भी वैष्णव महाप्रभु वैष्णव दोनों कृष्ण कथा में मस्त हो गए, कृष्ण कथा प्रभु महाप्रेम उथलिल भट्टेर संकोच प्रभु संवरण कैल, महाप्रभु के हृदय में हर समय अष्टसात्विक विकार स्वेद कंप अश्व कुलर विवर्ण, हर समय महाप्रभु का शरीर में ये प्रेम प्रकट होता था, लेकिन यहाँ पर महाप्रभु की शिक्षा देते हैं, देखो जब महाप्रभु श्री नवद्वीप धाम में रहते थे, जब रात भर कीर्तन करते थे महाप्रभु भक्तों के साथ में, दरवाजा बंद करते थे, सबके सामने प्रेम प्रकट नहीं करते थे, हाँ सबके सामने नहीं करते थे, क्योंकि अगर कोई विषय व्यक्ति जो भक्ति की महिमा नहीं जानते हैं, अगर उनको साथ में अगर प्रेम प्रकट करेंगे ना, बोले इसे पागल क्या कर रहे हैं, ये पागल क्या कर रहे हैं, इसलिए भक्तिवेन ठाकुर कीर्तन लिखते हैं
कांति को गोपर ने स्मरी दोहों कृपाल। इसका मतलब है हैं? इसलिए हम क्रंदन करेंगे, उनकी कृपा को स्मरण करते हुए क्रंदन करेंगे, लेकिन कहाँ बोले गोपने, सबको दिखाने के लिए नहीं। जब सब लोग बैठे हुए होंगे उनको सामने रोने लग जाएंगे, भक्ति में नहीं कहते रोना, तो कृष्ण नाम को लेकर के छुप करके एकांत में बैठ करके रो, सबको सामने नहीं, सबको जो सहजिया लोग होते हैं ना, हरे हरे कृष्ण करते बेहोश हो जाए। लेकिन कब बेहोश हो जाए, क्योंकि तो अड़ियन से बहुत सारे लोग बैठे रहते हैं, जब बहुत सारे लोग बैठे हुए देखते ना, बस आंखों से क्या आंसू क्या उन्होंने अभ्यास करते हैं। इसलिए भक्तिविनोद ठाकुर कहते हैं लंप झंप अकस्मा है, जो प्रेम छलांग लगाना, आंखों से आंसू लाना, शरीर को कंपन को कुछ प्रैक्टिस करते हैं, वो तभी दिखाएंगे जब लोग बैठे हुए होंगे। जब देखेंगे यहाँ पर बहुत सारे लोग बैठे हुए, अगर ये सब चीज़ को दिखाएंगे ना, फिर चरण में गिरेंगे हैं, सबके सब चरण में गिरेंगे, प्रतिष्ठा देंगे। इसलिए श्री हरिदास ठाकुर जब उन्होंने काली नाग के ऊपर में कृष्ण जब नृत्य कर रहे थे, कि सापड़ा था जो सांप जो नचाते हैं, वो उसको गा रहा था, गाते गाते श्री हरिदास ठाकुर जी थे, जब उन्होंने सुना हरिदास ठाकुर तो प्रेम में नृत्य करने लग गए, प्रेम में नृत्य करने लग गए, जब नृत्य करते करते जब गिर पड़े, लोगों ने जा करके सबका चरण छू लिया, सबके सब उनका चरण छू रहे थे। क्यों? हरिदास ठाकुर महाभागवत है हरिदास ठाकुर। इतने में एक ब्राह्मण है, एक ब्राह्मण ईर्ष्याल ब्राह्मण देखा, भैया भैया अगर ऐसे तरह नाचने पर और गिर जाने पर ना, लोग तो बड़े सम्मान देते हैं। उसने किया कि उसने मुख से प्रतिष्ठा पाने के लिए वो भी जाकर के नाचते नाचते गिर गया। वो जो सांप को जो खिला रहा था हाँ, वहाँ पर जो कर रहा था, उसने किया क्या, उठाया कि चाबू हाँ कोड़ी और उसको पिटने लग गए, पिटने लग गए तो बापर बापर कहकर के भाग गया वहाँ से। सब लोगों ने कहा भैया हरिदास ठाकुर जी जब नृत्य कर रहा था आपका हाथ जोड़ करके देख रहे थे, और ये जब गिर गया तो आपको पिटाई करने लगे। बोले हरिदास ठाकुर भक्त हैं, वो सचमुच से प्रेम में नृत्य कर रहे थे। ये ब्राह्मण बड़े ईर्ष्यालु है, द्वेषी है, वो प्रतिष्ठा लोग से ही कर रहा था, लोग से प्रतिष्ठा मिलेगा, चरण छुएगी, इसलिए मैंने उसको पिटाई दिया, इसलिए भाग गए। इसलिए यहाँ पर महाप्रभु कहते जो प्रेम को सब जगह में प्रकाश नहीं करते हैं, इसलिए नियम है परिवेश को देखो, पहले अपना परिवेश को देखो, अगर वहाँ पर समझने वाले व्यक्ति ये प्रेम को, फिर तो प्रेम दिखाओ, नहीं तो क्या होगा, नहीं तो सिर्फ साधारण व्यक्ति है ना, वो चीज़ को बुरा मानेगा है, बोले ये क्या पागलपन है, वो कोई कृष्ण प्रेम में नाच रहे हैं, वो चीज़ को तो समझेगा कि बोले क्या पागलपन दिखा रहे हैं। इसलिए श्रीमद् महाप्रभु ये प्रेम को अगर देखते थे, ये व्यक्ति नहीं समझने वाले हैं, महाप्रभु प्रेम को संवरण कर लेते थे। इसलिए महाप्रभु तो यमुना को देख करके, महाप्रभु उनकी यमुना दर्शन किए, यमुना दर्शन करते हैं, यमुना कौन है, एकदम गहरे सुंदर पानी, एकदम चिक्कड़ पानी है, अद्भुत यमुना पानी, ये यमुना कौन है, बोले ब्रह्म द्रव गात्रम चिदानंद भानु सदानंद सुनु परम प्रेम पात्री अघानाम लभे थे। कि यमुना नदी कोई साधारण नदी नहीं, कि यमुना नदी कैसे प्रकट हुई, बोले एक समय कृष्ण अपना राग को सुने, जब अपना राग को सुने तब कृष्ण का शरीर में प्रेम प्रकट हुआ, जब प्रेम प्रकट हुई कृष्ण का शरीर से पसीना निकले, जब पसीना निकली मैया यशोदा कृष्ण को मोटी मोटी काजल लगा दी थी, अभी वो पसीना आकर के काजल को स्पर्श किया, स्पर्श करते ही पसीना क्या हो गया, काला हो गया, और भगवान की शरीर से पसीना मतलब क्या है, जो श्वेत क्या है, प्रेम है। कृष्ण स्वयं उसके शरीर से प्रेम प्रकट हुआ, प्रेम साधारण वस्तु नहीं, वो श्वेत जो पसीना वो प्रेम है, फिर मिल गया किसमें काजल में, काजल में मिलते क्या हो गया, हो गया काला, हो गया काले, फिर उनका वक्ष स्थल में बहाते हुए और उनको शरीर से बहते हुए चरण को स्पर्श करते हुए जब वे पानी को धारण करती हैं,
इसे यमुना कहा है। इसलिए यमुना नहीं कहते ब्रह्मा द्रव गात्रम, भगवान की प्रेम भी जब द्रवीभूत होकर के बहती है इसे यमुना रानी, बोले यमुना महारानी की। बोले ये गिरिराज कौन है? बोले ये गिरिराज और कोई नहीं कहते राधा कृष्ण का प्रेम जब पिघल करके बहती है यमुना, लेकिन राधा कृष्ण का प्रेम जब जम जाता है एक जगह पर कहते ये गिरिराज गोवर्धन है। ये गिरिराज गोवर्धन नहीं, राधा कृष्ण का प्रेम का जमा हुआ रूप श्री गिरिराज गोवर्धन है। इसलिए यहाँ पर महाप्रभु यमुना नदी को देखते ही महाप्रभु तो प्रेम में कभी छलांग लगाने लग जाए, कभी यमुना में तो महाप्रभु यमुना में कूद ही गए। यमुना में महाप्रभु भैर तो श्री वल्लभ वल्लभ भट्ट इन लोगों ने फिर पकड़ करके महाप्रभु को उन्होंने पकड़ करके उन्होंने भैर उन्होंने उठाए। महाप्रभु कोशिश कर रहे हैं प्रेम को छुपाने के लिए, लेकिन प्रेम छुप नहीं गए अंदर में गदगद गदगद, मतलब महाप्रभु अंदर में चाहने पर भी प्रेम छुप नहीं जा रहे, बारम्बार ऊपर में प्रकट हो रहा है, बारम्बार प्रेम प्रकट ऊपर हो रहे। वल्लभ भट्ट देख करके बोले हे भगवान हमने बहुत जगह में देखा, लेकिन जो कृष्ण प्रेम इसी रूप में जो कृष्ण प्रेम है हमने कभी दर्शन नहीं किया। बोले क्यों? कारण है जगत में नियम बताया, अगर कोई साधन भजन करते करते प्रेमावस्था को प्राप्त करे ना, प्रेम का 8 लक्षण है, श्वेत कंप अश्रु पुलक वैवर्ण बेपथु स्तंभ, ये एक प्रेम का लक्षण। लेकिन किसी साधक को अंदर में ना एक प्रेम का लक्षण दिखेगा तो दूसरे लक्षण नहीं दिखेगा। जब प्रकट होगा एक ही प्रेम का लक्षण प्रकट होगा, दूसरे लक्षण नहीं प्रकट होगा, क्योंकि ये जो शरीर है ना ये चीज को धारण नहीं कर सकता, ये शरीर धारण नहीं कर। लेकिन महाप्रभु का शरीर में जब प्रकट होता है ना एक साथ में सारे प्रेम आंसू स्वेद कंप अश्रु वैवर्ण एक साथ प्रकट होता है। इसलिए श्री सार्वभौम भट्टाचार्य जब भी जब पुरी में महाप्रभु को शरीर में जो प्रेम का लक्षण देखा, बोले भैया हमने तो पहले सुना कृष्ण प्रेम होने पर लक्षण दिखता है, जीवन में पहला बार ये महापुरुष को अंदर में मैं देख रहा हूँ। इसलिए समझे भैया ये कोई साधारण नहीं, इसलिए महाप्रभु शरीर में प्रेम प्रकट हो रहा है। अभी महाप्रभु श्री वल्लभाचार्य जगह से घर में ले गए और उनकी चरण की सेवा उन्होंने किया, पूरा परिवार चैतन्य महाप्रभु चरण की उन्होंने सेवा किया महाप्रभु की, और महाप्रभु की कृपा इन लोगों ने महाप्रभु को उन्होंने कृपा प्राप्त किया। इसलिए इनकी दो बेटे हैं, एक श्री गोपीनाथ है और एक है श्री और एक गोपीनाथ और एक विट्ठल नाथ है, ऐसे ये बड़े भक्त हैं जो बेटे हुए, बड़े भक्त हुए हैं और ऐसे भक्त हुए जो इनकी संप्रदाय में श्री नाथ जी की पूजा है, नाथ द्वार में जो गोपाल कृष्ण माधव गुरुपुर ने प्रकट किया इनकी संप्रदाय में उनकी ये है। ऐसे सुनने को मिलता है ठाकुर जी इनसे बात करते थे, ठाकुर जी इनसे बात करते थे, इनसे इतने भक्ति में ठाकुर जी बसे हुए थे हैं। इनकी बड़ी प्यारी प्यारी इनकी बड़ी प्यारी प्यारी इनकी लीला है, बड़ी सुंदर सुंदर लीला है हैं। ठाकुर जी के साथ में बड़े सुंदर सुंदर लीला करते थे, बड़े सुंदर अद्भुत अद्भुत इनकी कथा है। इसलिए हम कथा कहीं विश्राम देते फिर कल सुनेंगे, ठीक है? नमो नमः। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम हरे Krishna Krishna Hare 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 Hare